चलिए शुरुआत करेंगे अहम खबर के साथ। कश्मीर के बारामूला में ड्रग पेडलर्स के खिलाफ जंग जारी है। बारामूला पुलिस ने जनवरी, फरवरी और मार्च में एनडीपीएस एक्ट के तहत 75 मामले दर्ज किए हैं। 3 महीने में 113 नशा तस्करों को गिरफ्तार किया गया है और करोड़ों रुपए के प्रतिबंधित सामान भी बरामद किए गए हैं। वायुसेना के अधिकारियों की हत्या के मामले में जम्मू की विशेष अदालत में आज सुनवाई हुई। सीबीआई वकील मोनिका कोहली के अनुसार कोर्ट में आज 2 गवाह हाजिर हुए। उनमें से एक गवाह ने कहा कि वो आरोपी को पहचान सकती है, जबकि मुख्य आरोपी यासिन मलिक वर्चुअल तौर पर जुड़ा था। इस केस की अगली सुनवाई 13 मई को होगी। मैडम, आज जो हियरिंग हुई इंडियन एयरफोर्स किलिंग केस में, जिसमें यासिन मलिक प्राइम एक्यूज्ड हैं, किस तरह की कार्रवाई हुई आज कोर्ट के अंदर? आज इंडियन एयरफोर्स का केस जो लगा था उसमें 2 विटनेसेस आई थी। उसमें से एक विटनेस ने स्पेसिफिकली अपनी स्टेटमेंट में कहा है कि वो एक्यूज्ड को आइडेंटिफाई कर सकता है, बट क्योंकि सभी एक्यूज्ड प्रेजेंट नहीं थे उस केस में, एक एक्यूज्ड की एग्जेम्पशन आई थी, तो लिहाजा उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए नेक्स्ट डेट पे अब उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए उनकी एग्जामिनेशन इन चीफ को डेफर किया गया है। एक आइडेंटिफिकेशन भी और फर्दर क्वेश्चन ड्यूरिंग एग्जामिनेशन ऑफ चीफ हैज़ टू बी डन, बिकॉज अब वो नेक्स्ट डेट पे 13-5 को की जाएगी। तो क्या यासिन मलिक जो इसमें प्राइम एक्यूज्ड हैं आज कोर्ट की हियरिंग में शामिल हुए थे और उनका क्या कहना था? जी वो शामिल हुए थे वीसी के थ्रू, और दूसरा बाकी एक्यूज्ड भी प्रेजेंट थे उसमें, सिर्फ एक्सेप्ट फॉर वन एक्यूज्ड, तो जिसकी वजह से उन्होंने, कोर्ट ने कहा कि क्योंकि आइडेंटिफिकेशन करनी है और विटनेस का स्पेसिफिक स्टेटमेंट था कि आई कैन आइडेंटिफाई, तो उस लिहाजा उन्होंने डेफर किया है। सांस्कृतिक केंद्र NMACC के उद्घाटन के अवसर पर श्रीमती नीता अंबानी ने नृत्य की प्रस्तुति दी। रिलायंस इंडिया का पहला मल्टी आर्ट सेंटर शुरू हो गया है। मल्टी आर्ट सेंटर का नाम नीता मुकेश अंबानी सांस्कृतिक केंद्र है। नीता अंबानी ने कहा कि इस सांस्कृतिक केंद्र के सपने को साकार करना मेरे लिए एक पवित्र यात्रा के समान है। For Mukesh and me, the NMACC is a dream come true. For a long time, we had nurtured a dream that India should have a world-class cultural center. We were keen to create a space for promoting and celebrating our artistic and cultural heritage in cinema and music, in dance and drama, in literature and folklore, in arts and crafts, in science and spirituality, all of which is India's intangible national wealth. Dear friends, culture weaves the threads of mutual understanding, tolerance and respect that knit communities and countries together. Culture brings hope and happiness to humanity. Therefore, as an artist, I hope this center becomes a space that celebrates the arts, the artists, and the audience. A space where our people can feel proud of their heritage. Hum chahte hai कि यह ऐसा केंद्र बने जो कला, संस्कृति और ज्ञान की त्रिवेणी का संगम हो। We envision this center to become home not only to the finest talent from Indian cities, but also from our small towns and remotest villages. I truly hope this space continues to inspire and empower our future generations. For as long as we have the stage, we have a voice. And as long as we have a voice, we have the power to tell our stories. Stories to shape our history. Stories to create a new tryst with destiny. And stories to change the world for the better. Esteemed guest, as I performed on stage in this grand theater today,
I couldn't help but feel the same excitement of the Nita when she was 6 years old. Even after all these decades of being on stage, I still feel the same energy and gratitude I felt at that young age. Be it for my Bharatnatyam performances or the college plays that I worked on. I still remember my first play in college was with a young talented actor called Firoz. And as they say, life comes a full circle. I'm delighted to have my friend Firoz right here with me today as the director of the first theatrical presented by the NMACC. My dear friends, before I end, I want to thank my family for their faith and trust in me. I especially wish to remember my father-in-law, Sri Dhirubhai Ambani, who believed in women's empowerment and encouraged me to think big and pursue my dreams. I was deeply moved while performing on the bhajan Raghupati Raghava, a favorite of my father, Sri Ravindra Bhai, whose gentleness and compassion continue to guide me. Welcome to the Nita Mukesh Ambani Cultural Center. Welcome to what we hope will become India's finest platform to present our culture in all its diversity and depth, a home to art and culture in all its forms, from the visual arts to the performing arts, from musical fountains to musical theatricals, from costume to canvas, from fashion to food, from conventions to celebrations, all under one roof, only at the Nita Mukesh Ambani Cultural Center. चलिए आगे बढ़ने की खबरों में, गृह मंत्री अमित शाह के प्रस्ताव पर पीओके ने बड़ा कदम उठाया है। करतारपुर कॉरिडोर की तरह शारदा पीठ कॉरिडोर के प्रस्ताव को पीओके ने मंजूरी दी है। इस खबर की हालांकि औपचारिक पुष्टि अभी नहीं हुई है, लेकिन पाकिस्तान के पूर्व उच्चायुक्त अब्दुल बासित का दावा है कि 29 मार्च को पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर की असेंबली ने प्रस्ताव पारित किया है। गृह मंत्री अमित शाह ने इस दिशा में कदम उठाने का आश्वासन दिया था। आज यहाँ पर जब सभी भक्त आए हैं, रविंद्र पंडिता जी ने कहा है कि करतारपुर कॉरिडोर के पेटन पर शारदा पीठ को भी जल्दी से यात्रा के लिए खोल दिया जाए। भारत सरकार निश्चित ही इस दिशा में प्रयास करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। पीओके असेंबली द्वारा शारदा शक्ति पीठ के मसले पर पारित रेगुलेशन नोटिफिकेशन के मामले पर सेव शारदा कमेटी कश्मीर के प्रमुख रविंद्र पंडिता ने न्यूज 18 से खास बातचीत की। पीओके और शारदा शक्ति पीठ से संबंधित किस तरह से वहां के पीओके के असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास हुआ है, इस बात को लेकर क्या सच्चाई है, कितनी इस मामले की तह में सच्चाई है, इस बात को समझते हैं। हमारे साथ में रविंद्र पंडिता जी हैं। सर, मैं समझना चाहता हूं, जिस तरह से बकायदा शारदा पीठ कमेटी जो है बकायदा से काफी सालों से जुड़े रहे हैं, जिस तरह से पीओके और वहां के असेंबली को लेकर एक जानकारी निकल के बाहर आ रही है, इस मामले पे क्या सच्चाई है? जी हाँ, देखिए, एज ए हेड ऑफ सेव शारदा कमेटी कश्मीर रजिस्टर्ड, हमारा संघर्ष तो आपको मालूम ही है, 20 वर्षों से चला आ रहा है। 2006 में पहली पत्रावली हमारे पास भी मौजूद है, पीओके के साथ भी हमारी सरकार के साथ पत्रावली, और पीओके में भी जो 10 जिला हमारे हैं उसमें विशेष तौर पे नीलम घाटी जो है जहां हमारी शारदा पीठ है इस जर्जर हालत में, तो वहां के लोग भी हमारे साथ जुड़े हैं। हमारी वहां पे सिविल सोसाइटी है, और जैसे आपको मालूम है इस पार भी हमने अभी जो टीटवाल का मंदिर बनाया 1947 में जलाया गया था, और ये भी एक सिविल सोसाइटी इनिशिएटिव है, इसमें सरकार या किसी का डायरेक्ट कोई वो नहीं था, क्यों हमने एक सिविल सोसाइटी बेसिस पे ये
उस पार भी इस पार भी हम इस संघर्ष में लगे हैं कि राहदारी खोली जाए, जो मजहबी जो राहदारियां हैं करतारपुर की तरफ पे खोली जाए। अब मेरे सूत्रों के अनुसार, मेरे सिविल सोसाइटी के मेंबर्स जो मैंने पता करा, परसों वहां पे पीओके की असेंबली में, जिसको एजेके कहते हैं, वहां एक पारित हुआ है एक रेजोल्यूशन शारदा पीठ कॉरिडोर को खोलने के लिए। ये इसका डायरेक्ट हमारा, मुझे लग रहा है, जैसे हमारे माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने अभी उद्घाटन किया वर्चुअल ऑनलाइन टीटवाल शारदा टेम्पल का, तो उसमें उन्होंने साफ बोला, मैंने प्रश्न किया था, खैर उनको पता है सारा कुछ, तो मैंने प्रश्न भी करा था बड़ी पब्लिक में कि करतारपुर के तर्ज पे पैटर्न पे क्यों ना हम शारदा पीठ को भी खोलें जिसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं। तो उन्होंने साफ स्पष्ट शब्दों में ये कहा कि सरकार इसके लिए वचनबद्ध है और उसके लिए काम करेगी। तो ये स्टेटमेंट काफी पाकिस्तान में भी और पीओके में विशेष तौर पे चल रहा है तब से, और उसी का नतीजा है कि शायद ये असेंबली ने पारित किया रेजोल्यूशन। सर आप कर रहे हैं इस गलियारे की बात कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के एक अम्बेसडर की हम चर्चा करेंगे, अब्दुल बासित की बात करेंगे, किस तरह से बखादा उसका भी एक स्टेटमेंट आ रहा है, उसके बारे में जानकारी। देखिए अब्दुल बासित यहाँ काफी टाइम तक भारत में पाकिस्तानी एम्बेसडर रहे हैं, मैं खुद उनसे मिला हूं। अभी एक बड़े भाषण में, एक टीवी कॉन्क्लेव में, जब मैंने उनसे पूछा था 2018 में कि क्या पीओके में जो हमारी शारदा पीठ है उसको खोलने के लिए आप तैयार हैं या करेंगे, उन्होंने स्पष्ट शब्दों में बोला बिल्कुल जी हाँ, आप इंशाल्लाह बिल्कुल जरूर आइए और वहां जो है दर्शन करें। तो अगर ये बात ही नहीं, सिर्फ बाकी वेबिनार्स में, डिस्कशंस में जब भी हम उनके साथ बैठते हैं तो इस चीज के लिए राजी थे। अब चूंकि सरकार बदली है, यहाँ एजे के पीओके में जो है पीटीआई इमरान खान वाली सरकार चल रही है और उधर उनकी चल रही है नवाज शरीफ वाली, अब इनका अपना सियासी टकराव है इसमें। और कल जो बयान उसने दिया है जिसकी बेसिस पे ये सारी स्टोरी बन रही है, उसमें वो तो मना कर रहे हैं, वो कह रहे हैं ये नहीं खुलना चाहिए, पहले एलओसी ट्रेड शुरू। अरे बाबा, इंडिया ने ही तो पहले एलओसी ट्रेड का वहां रखा, एलओसी ट्रेवल का रखा, 2007 में जो शुरुआत हुई एलओसी ट्रेड एंड ट्रेवल की डिवाइडेड फैमिलीज के लिए, उसी चीज को लेके तो मैं बार बार कह रहा हूं, जो एलओसी परमिट है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स बिटवीन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एंड इंडिया, देयर इज अ ट्रीटी, उसमें पीओके के लोग इधर आ रहे हैं, इधर के लोग पीओके जा रहे हैं, पर वो रिश्तेदार का उसमें जो प्रावधान है कि रिश्तेदार होना चाहिए, मेरा तो कोई रिश्तेदार नहीं है पर मेरी आस्था जुड़ी है, शारदा पीठ जाना चाहते हैं, तो इसलिए हमने ये मुतालबा किया पाकिस्तान गवर्नमेंट से भी, पत्रावली और अपनी भारतीय सरकार से भी, कि जो क्रॉस एलओसी रिलीजियस टूरिज्म है उसको शुरू करा जाए, वो लोग भी कुछ एक लोग इधर आ जाएं, हजरत बल और त्रार शरीफ, हम लोग गुरुद्वारा अली बेग बिम्बर और शारदा पीठ जाए, तो ये बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है। पिछले कुछ दिन पहले जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जिस तरह से उद्घाटन किए थे, एक बहुत ही अच्छा एक उसका एक असर देखने को मिल रहा है, तो फिलहाल किस तरह से वहां पर टेंपल्स में लोग जा रहे हैं और किस तरह से लोग वहां पर पूजा पाठ और सारी चीजें चल रही हैं? देखिए आदि शंकराचार्य जी ने सनातन को पुनर्जन्म दिया इसी शारदा पीठ से, इसका महत्व सबको पता है। यहाँ बुद्धिज्म था 273 BC अशोका पीरियड से लेकर 753 AD ललितादित्य पीरियड तक, तो आदि शंकराचार्य द्वारा ही यहाँ दक्षिणी द्वार खोलने के बाद जो बहस मुबाइस डिबेट्स हुए, तो सनातन का एक तरह से जो लुप्त तो हो चुका था उस समय पे, उसका पुनर्जन्म हुआ, तो बड़ी महत्वपूर्ण पीठ है। तो चार मठ स्थापित हुए, इतने शंकराचार्य फॉलोअर्स हैं, किसी ने इस तरह से बात नहीं उठाई, केवल हमारी कमेटी इस संघर्ष में जोड़े जा रही है, लोगों को भी जोड़े जा रही है। हमने सोचा कि उस पार से भी आवाज उठे, वहां के पीओके के सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी हमारे पास आया है शारदा पीठ को लेके, डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ एजेकी का ऑर्डर भी है हमारे पास, तो पत्रावली भी है। तो अब जो अभी माननीय गृह मंत्री जी ने जो बयान दिया है, अभी जो वर्चुअल ऑनलाइन इनॉग्रेशन हुई है, उसका तो हम बड़ा स्वागत कर रहे हैं। पंडित जी बता रहे थे, और जिस तरह से गलियारे की बात की जा रही है, निश्चित तौर पे इस गलियारे को खोलने से भारत और खास तौर पर कश्मीर के जो लोग बेहद खुश होंगे और निश्चित तौर पे इसका एक अच्छा खासा असर आने वाले दिन में उस इलाके में देखा जा सकता है। बड़ी दिल्ली से मनमोहन सिंह के साथ शंकर आनंद, न्यूज 18। और इसी मामले पर एनसी सांसद हसनैन मसूदी ने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
जी साहब सही कह रहे हैं। देखिए अगर आप कह रहे हैं जैसे अगर इस बात में सच्चाई है कि असेंबली ने वहाँ इसमें पास किया है इसका, तो उसका मतलब है कि हर एक के मन में ये है कि नहीं ये जो कॉरिडोर है ये होना चाहिए ताकि लोगों के जो जज्बात हैं उनको भी एड्रेस किया जाए, तो पार्क वाले भी हैं यहाँ वाले भी हैं वो एड्रेस हो जाए। लेकिन इसके साथ साथ ही ये आइसोलेटेड नहीं होना चाहिए। अगर ये शुरुआत है, वाकई में शुरुआत है, बातचीत हो रही है, तो मुस्तकम कीजिए और ये इस शुरुआत को आगे बढ़ाइए और कॉरिडोर जो हैं और ट्रेडिशनल जो रूट्स हैं उनको खोलिए। मुकम्मल होते हुए हम देखेंगे। देख हाँ वही तो शुरुआत है। देखिए अगर ये अगर अभी LOC पर अमन हुआ, अभी जंग बंदी है, आप देखिए चंद साल पहले आपको रोज आपकी खबर आती थी आज कितना नुकसान हुआ, आज कितना कितनी और कितनी जो डिस्ट्रप्शन कितना हो गया, आप तो आती नहीं है, वो बातचीत से ही हुआ ना, वो तो उसका तो ज्वाइंट एक स्टेटमेंट निकला जो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस है दोनों ममालिक के। तो इसी तरह इस बातचीत को भी आगे बढ़ाना चाहिए, इसको आज और ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ाना चाहिए ताकि अमन एक पायदार अमन हो और पायदार अमन का जो डिविडेंड्स हैं जो फायदे हैं लोगों को मिले। आगे बढ़ेंगे, बात मौसम की करेंगे। जम्मू कश्मीर में मौसम का मिजाज बदल गया है। गुलमर्ग के अफरवट और कंगडोरी में बर्फबारी हो रही है, पर्यटक बर्फबारी का भरपूर आनंद ले रहे हैं। वहीं मैदानी इलाकों में लगातार बारिश जारी है। तो तस्वीरें अफरवट और कंगडोरी से सामने आई हैं। देश विदेश के सैलानी श्रीनगर की मशहूर डल झील के अचानक बदले मौसम का आनंद ले रहे हैं। गुलमर्ग और पहलगाम में ताजा बर्फबारी हुई है जिससे माहौल और खुशनुमा हो गया है। पर्यटकों का कहना है कि वो बदले मौसम का आनंद ले रहे हैं। उन्होंने और अन्य पर्यटकों से भी कश्मीर आने की अपील की है। श्रीनगर में अचानक मौसम में हुए बदलाव को लेकर सयाह लोग यहाँ पे इसको बहुत एंजॉय कर रहे हैं। हम इस वक्त मौजूद है डल झील के किनारे और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बाहर से आए हुए सयाह है वो इस मौसम का आनंद ले रहे हैं। और वहीं अगर हम देखें तो जो यहाँ पे हाउस बोट्स में टूरिस्ट रह रहे हैं, जो यहाँ पे बुलवार्ड रोड पर हम अक्सर देखते हैं कि सुबह के वक्त जो है वो टूरिस्टों की अच्छी खासी भीड़ रहती है, तो वो इस मौसम को अच्छी तरह से एंजॉय कर रहे हैं। और वहीं अगर महकमे मौसमियात की माने तो 1 तारीख से लेकर 5 तारीख तक, 5 अप्रैल तक जो है वो मौसम जो है वो ओवरऑल ही रहने का इम्कान है। और दूसरी तरफ से जो यहाँ पे आए हुए सयाह है वो इसको बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं। कुछ सयाह हमारे साथ हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो इस मौसम को किस तरह देख रहे हैं। पूजा, हम दिल्ली से आए हैं और मौसम बहुत ही सुहावना है, जितना एक्सपेक्ट किया था उससे बहुत ही सुंदर है। दोस्तों वगैरह से हमने सुना था कश्मीर के बारे में, बट आज हमने एक्सपीरियंस किया है, बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। आई थिंक सबको एक बार तो लाइफ में ज़रूर आके देखना चाहिए। आप कहाँ कहाँ गए और किसके साथ आए? अपनी फैमिली के साथ हम आए हैं। हमने ज़्यादा तो नहीं, हमने कटरा, सोनमर्ग, पहलगाम काफ़ी जगह देखा, हॉर्स राइडिंग वगैरह करा। इट वॉज वेरी गुड एक्सपीरियंस। कहा जाता है कश्मीर स्वर्ग है, तो क्या वाकई में? सीरियसली यस, हाँ। और एवरीबडी मतलब शुड विजिट एटलीस्ट वंस इन अ लाइफ टाइम, इट्स वेरी ब्यूटीफुल। क्या आपने स्नोफॉल को एंजॉय किया? हाँ बिल्कुल किया, मतलब वैसा नहीं मिल पाया मौसम इस टाइम, शायद वो सीजन नहीं था, बट हाँ काफ़ी इंजॉय किया मैंने, ऐसा सोचा नहीं था जितना मैंने कर लिया। क्या मैसेज रहेगी लोगों के लिए कि एक बार तो जरूर आना चाहिए कश्मीर में, बहुत अच्छी जगह है, जन्नत है। जैसे हमने तो सुना ही था पहले, पर पहली बार हम आए हैं तो जन्नत से वाकई कश्मीर में जन्नत है। परिवार में कौन कौन आया था आपके साथ? यहाँ पे थोड़ी मेरे बच्चे आए हैं और मैं, मेरे हस्बैंड, और मैं बड़ी खुश हूँ और मैं बच्चों का भी धन्यवाद करती हूँ कि इनके कारण मैंने ऐसा मौसम और ऐसी जगह देखी पहली बार। हम ठंडी बहुत ज़्यादा है इसीलिए अच्छा था, टूर अच्छा था और शिकारा का ट्रैवल भी बहुत अच्छे से किया हम लोग। और कौन कौन आया हुआ था? मम्मी पापा और भी भैया सब आया है। जिस तरह से कहा जाता है कश्मीर स्वर्ग है, क्या आपको वाकई में स्वर्ग है? हाँ वो तो है, वो तो अलग ही खूबसूरती है यहाँ का, वो बहुत अच्छी है। कल हम लोग सोनमा गए थे, वो भी बहुत अच्छा था। I'm from Kolkata and we are here for 5 days. We are a 5 person and I have enjoyed very much. And one thing I must mention, that the thing which has been different from any other states from India is the hospitality. We have received a great hospitality from every corner of the Kashmir. We have enjoyed very much.
इस मौसम को लेकर टूरिस्ट जो है वो काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं जैसा आपने सुना, और वो चाह रहे हैं कि इसी तरह यहाँ पे जो है वो मौसम रहे और आने वाले चंद दिनों में जो है वो और भी जगहों पे जाएंगे। और यहाँ पे आप अक्सर देख रहे हैं कि गुलमर्ग, सोनमर्ग और पहलगाम में पहले ही टूरिस्टों की अच्छी खासी भीड़ है, और वहीं जो टूरिज्म से जुड़े हुए स्टेक होल्डर्स हैं वो काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं और दुआ कर रहे हैं कि इसी तरह से यहाँ पर जो है वो सयाह लोग आते रहे ताकि उनका जो काम है वो अच्छे से आगे बढ़ सके। जहांगीर अजीज़ के साथ रईस मगरे, नेटवर्क 18, श्रीनगर। आगे बढ़ेंगे, हिमाचल की खबरों का रुख करेंगे। बिजली की दरों में बढ़ोतरी का मामला है। आज ऊर्जा विभाग के अधिकारियों के साथ सीएम 4 बजे बैठक करेंगे। राज्य सचिवालय में ये बैठक होगी। घरेलू उपभोक्ताओं को सब्सिडी देने पर सरकार इस बैठक में कोई फैसला ले सकती है। तो आज शाम 4 बजे ऊर्जा विभाग के अधिकारियों के साथ सीएम सुक्खू बैठक करेंगे, और ऐसा माना जा रहा है कि कुछ सब्सिडी देने पर विचार किया जा सकता है। बड़ा फैसला सरकार आज ले सकती है। वहीं आज से हिमाचल में बिजली महंगी हो गई है। प्रदेश में बिजली की कीमतों में 22 पैसे प्रति यूनिट की बढ़ोतरी की गई है। राज्य विद्युत नियामक आयोग ने इसको लेकर नई दरें जारी की हैं। प्रदेश में बिजली महंगी होने पर कैबिनेट मंत्री जगत सिंह नेगी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बिजली की दरें तय करना सरकार के हाथ में नहीं है, बिजली के रेट रेगुलेटर तय करता है। पूर्व सरकार के समय में भी दाम बढ़े थे। उन्होंने कहा कि घरेलू उपभोक्ताओं पर बोझ ना पड़े इसलिए सब्सिडी दिए जाने पर विचार किया जा रहा है। सरकार 300 यूनिट मुफ्त बिजली की गारंटी जरूर पूरा करेगी। बिजली की दरें जो है रेगुलेटर उसको तय करते हैं, तो जो 300 यूनिट जो गारंटी में हमने दिया है वो तो हम लोग कहने देंगे। बिजली के दरों को तय करने के लिए रेगुलेटर है, समय समय पर ये जो रेगुलेटर है जो है इसका मूल्य जो है निर्धारण करते हैं, तो इसीलिए रेगुलेटर बनाया हुआ है। महंगाई ठीक है कि मतलब बिजली के हिसाब से उसका यूनिट प्रति जो है बड़ा है, परंतु साथ में जो रेगुलेटर है वो बहुत सारे जो है पैरामीटर्स को ध्यान में रख के ही मूल्य निर्धारित करते हैं। विपक्ष का जो अपना कहने का जो मकसद है, इनके समय में भी रेगुलेटर ने कई बार जो है इसके बिजली के यूनिट्स के जो मूल्य है उसको बढ़ाया है, तो ये जो है सरकार के हाथ में नहीं होता है। बिजली का रेट जो तय करना है वो रेगुलेटर तय करते हैं। और नए वित्तीय वर्ष के पहले दिन ही बिजली दरों में बढ़ोतरी करने के फैसले का भाजपा ने विरोध किया है। हिमाचल प्रदेश भाजपा के महामंत्री और सुंदरनगर से विधायक राकेश जम्वाल ने कहा कि लोगों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली का वादा करके सत्ता में आने वाली कांग्रेस का असली रूप धीरे धीरे सामने आ रहा है। बिजली दरों में 22 पैसे प्रति यूनिट की बढ़ोतरी करना इस बात को दिखा रहा है कि सरकार की कथनी और करनी में अंतर है। मीटिंग करके आज फैसला लिया कि हिमाचल प्रदेश में जो हमारे डोमेस्टिक कंज्यूमर जो हैं उनको भी 22 पैसे प्रति यूनिट जो है बिजली की दरें बढ़ाई गई हैं, और 1 अप्रैल से ये लागू हो जाएंगी। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। कांग्रेस पार्टी ने चुनावों के दिनों में जो वायदे किए थे, जनता से कहा था कि हम 300 यूनिट बिजली जो है वो फ्री देंगे, लेकिन 300 यूनिट फ्री बिजली देने के बजाय 125 यूनिट जो फ्री जयराम जी की भारतीय जनता पार्टी की सरकार बिजली फ्री दे रही थी, उससे ऊपर जितने उपभोक्ता हैं उनको 22 पैसे पर यूनिट जो है और बिजली जो है महंगी हो गई है। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। सेब बागवानों की यूनिवर्सल कार्टन और एपीएमसी एक्ट को लागू करने की मांग पर बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने बयान दिया है। जगत सिंह नेगी ने कहा कि बागवानों की सभी मांगें जल्द पूरी की जाएंगी, इसके लिए बागवान संगठनों के साथ बातचीत की गई है। तो बागवानों से एक बार नहीं, डिपार्टमेंट लेवल पे कोई 4 दौर की बैठकें हुई, किसी ने भी हमें ये नहीं कहा कि वो जो है कोई
किसी किस्म का आंदोलन करेंगे, क्योंकि जब हम शुरू से उनके साथ बैठ के विचार कर रहे हैं किस किस्म का जो है यहाँ पर व्यवस्था होनी चाहिए, तो सारी हमने जानकारी उनसे लेके हमने उनको कहा है कि शीघ्र हम जो है इसके ऊपर फैसला करने वाले हैं, तो इसलिए कोई आंदोलन का तो मतलब ही नहीं होता। हमने कहा है कि इस सीजन में हम जो है नई व्यवस्था को लाएंगे और जल्द से जल्द लाएंगे। और इसी के साथ प्राइम न्यू नेट 3 में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल के साथ साथ देश दुनिया की अहम खबरों के लिए बने रहे न्यूज 18 जेकेएलएच के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।